And it would be amazing if you will receive it. और ये बहुत अद्भुत होगा अगर आप उसको ग्रहण करें. When I was sitting there and when the worship was going on, जब मैं वहाँ बैठा था और आराधना चल रही थी, so I sensed something and I want to declare something. तो मैंने कुछ महसूस किया और उसकी मैं घोषणा करना चाहता हूँ. So in the name of Lord Jesus Christ of Nazareth, तो प्रभु यीशु नासरी के नाम में, I declare, मैं ये घोषित करता हूँ, that every assignment of death against you and your family is cancelled today in Jesus' name. कि आपके जीवन में, आपके जीवन के खिलाफ मृत्यु की हर एक युक्ति आज ही रद्द की जाती है आपके और आपके परिवार के विरोध में. Amen. Amen. Hallelujah. You can be seated. आप बैठ सकते हैं. So the message that I want to share today is overcoming giants. जो संदेश आज मैं देना चाहता हूँ वो है उन दानों पर जय पाना. एंड यू नो when we read the word, we read two characters of Jesus in the scripture. जब हम वचन पढ़ते हैं तो हम यीशु के दो चरित्र पाते हैं वचन में. We read him as a lamb. पहला एक मेमने के स्वरूप में. And we also read him like the lion of the tribe of Judah. और दूसरा यहूदा के गोत्र के शेर के रूप में. Amen. Amen. We see in the book of Revelation that there is a commotion, there is a silence in heaven, and they are waiting that who is worthy to open the scrolls in heaven. और हम देखते हैं प्रकाशित वाक्य की किताब में कि सन्नाटा है और हर कोई हैरान है और देख रहा है कि कौन इस लायक है कि वो उन चिट्ठियों को खोल सके. And then the Bible says this lamb comes, and this lamb who is Jesus is worthy to open the scrolls. और फिर बाइबल कहती है कि एक मेमना आता है और वो मेमना जो है वो इस लायक है कि वो उन चिट्ठियों को खोले. And now we are born of him. Jesus lives in us. और अब हम उससे पैदा हुए हैं, उससे उत्पन्न हुए हैं, यीशु हम में रहता है. And I think every believer has to understand this balance. और शायद हर एक विश्वासी को ये बैलेंस समझना जरूरी है. That you are a lamb and you are also a lion. कि आप एक मेमने हैं लेकिन साथ ही साथ आप एक शेर भी हैं. Amen. Amen. The lamb opens the revelation. The character of lamb, the humility will open the revelations of God in your life. जो मेमना है, जो उसकी नम्रता है, उसके कारण प्रकाशन परमेश्वर की ओर से उसके आपके जीवन पर खुलेंगे. That's why if you go to the Bible with your high titles, with your pride, the book will shut and you will never receive any revelation from God. इसीलिए अगर बाइबल आप अपने ओहदों को लेकर के खोलेंगे, अपने अपने दर्जे को लेकर के उसको पढ़ने की कोशिश करेंगे तो वो किताब अंदर से आपके लिए बंद होगी, कुछ नहीं मिलेगा. The only way to unlock the scripture is through humility. केवल एक ही रास्ता है उस वचन को खोलने, उसके भेदों को खोलने का, वो है नम्रता. Amen. And we need that character in our life. और हमें वो चरित्र अपने जीवन में चाहिए. We need humility. हमें वो नम्रता चाहिए. We need to be like lamb. उस मेमने की तरह होना. But in the same time, लेकिन उसी समय, we also need to be furious like a lion. एक शेर की तरह हमें दहाड़ना भी आना चाहिए. Amen. Guys, are you with me? मेरे साथ हैं? You know, if I can tell you in this way, our character of lamb is for us and God. अगर मैं इस तरह से बताऊं कि वो मेमने का जो चरित्र है वो मेरे और परमेश्वर के बीच के लिए है. You know, lambs, little lambs, what they do is they follow the shepherd carries them. छोटे मेमने क्या करते हैं, वो चरवाहे के पीछे पीछे घूमते हैं, चरवाहा उनको उठा करके गोद में घूमता है. So that's our relationship with the Lord. He's our shepherd. We trust in him. He's carrying us in his arms. ये हमारा रिश्ता परमेश्वर के साथ है, वो हमारा चरवाहा है, हम उस पर भरोसा करते हैं, अपनी बाहों में हमें लेकर के वो घूमता है. Amen. But at the same time, लेकिन साथ ही साथ, the same Lord, वही प्रभु, who carries us like a lamb,
जो हमें एक मेमने की तरह लेकर घूमता है, He also commissions us to be a lion in this world. वो हमें इस मकसद के साथ भेजता है कि हम इस पृथ्वी पर शेर के समान जिएं. And I think many of us are not able to understand this balance, and that's why we don't know when to lean and trust God and when to rise up and rebuke the storms. और हम में से बहुत से लोगों को इन दोनों चरित्र के बीच में क्या बैलेंस है वो समझ में नहीं आता, इसीलिए नहीं पता कि कब परमेश्वर पे भरोसा करना है और कब शेर की तरह दहाड़ना है. Okay, so you have to always trust on God. तो हकीकत यह है कि आपको हमेशा परमेश्वर पे भरोसा करना है. Amen. So Amen. That means you will always be like a lamb. इसका मतलब आप हमेशा एक मेमने की तरह होंगे. Jesus said in John 10:27, My sheep hears my voice and they follow me. यूहन्ना 10:27 यीशु ने कहा, मेरी भेड़े मेरी आवाज को सुनती हैं और मेरे पीछे पीछे चलती हैं. Amen. So that's the character. You always lean into God. You hear His voice. ये वो चरित्र है जहां आप उसकी आवाज की ओर सुनते हैं और उसके पीछे पीछे चलते हैं. So if I can tell you this way, that the character of lamb represents our priestly ministry. तो अगर मैं ऐसा कहूं कि वो मेमने का जो चरित्र है वो हमारी याजक होने की जो सेवकाई है, परमेश्वर के लिए एक पुजारी होने की सेवकाई है, उसको दर्शाता है. Amen. We all are priests. Do you know that? हम सब परमेश्वर के लिए पुजारी हैं, याजक हैं. How many people know that you are a priest in the New Testament? कितने लोगों को पता है कि हम परमेश्वर के लिए याजक हैं? But also, लेकिन we are also a lion that represents the kingship. साथ ही साथ हम वो शेर भी हैं जो कि दर्शाता है राजा होने को. Because kingship has to do with dominion. Kingship has to do with ruling over the enemies. क्योंकि राजा होने का मकसद है प्रभुता करना, अपने दुश्मनों पर राज्य करना. Amen. So you are a priest. तो आप एक याजक हैं. You minister to God. आप परमेश्वर की सेवकाई करते हैं. But in the same time, और उसी समय, you are also a king. साथ ही साथ आप एक राजा भी हैं. Who extends his kingdom. जो परमेश्वर के राज्य को आगे बढ़ाते हैं. And he does it by dominion. और वो कैसे करते हैं? प्रभुता के द्वारा. Amen. So I want to take you through this scripture. Church, are you alive? Are you getting what I'm saying? तो मैं आपको याद दिखाना चाहता हूँ. कलीसिया, आप जाग रहे हैं? Let's go to Book of Revelation, chapter 5, verses 10. प्रकाशित वाक्य पांचवा अध्याय दसवीं आयत हम देखते हैं. And it talks about what God has done. Okay. और ये बात करता है जो परमेश्वर ने किया है उसकी. And have made us. God have made us kings and priests to our God. और उन्हें हमारे परमेश्वर के लिए एक याजक और एक राज्य और याजक बनाया है, एक राजा और याजक. And we shall reign on the earth. और वे पृथ्वी पर राज्य करते हैं. Okay, so please understand. You will understand this mystery, you will get it. ये रहस्य अगर आप समझ गए तो अच्छा है. Okay, the Bible again and again talks about Christ in us. बाइबल बार बार बात करती है मसीह जो हम में है. And Christ through us. और मसीह हमारे द्वारा. Okay, Christ in us brings the priestly ministry in our life. मसीह हम में होने का मतलब वो याजक की सेवकाई परमेश्वर के प्रति. So Christ in me gives me the ability to stand before the throne of God. So मसीह मुझ में है, ये बात मुझे योग्यता देती है, क्षमता देती है कि मैं परमेश्वर के सिंहासन के सामने खड़ा हो सकूं. When Christ comes in me, he changes my identity. जब मसीह मेरे अंदर आता है तो मेरी पहचान बदल देता है. Okay, so hear carefully. Christ in me changes me, but Christ through me changes the situations around me. मसीह जो मुझ में है, मसीह जो मेरे अंदर है, वो मेरी पहचान को बदलता है, लेकिन मसीह मेरे द्वारा मेरे आसपास की दुनिया को बदलता है. Okay, so Christ came to live inside of us, and not only he's comfortable, but now he wants to be released through you. He wants to work through you, Christ in you and Christ through you. So मसीह हमारे अंदर रहने के लिए आया और आकर के वो ठहर नहीं गया, हमारे द्वारा वो जीना चाहता है. जो मसीह हमारे अंदर है, हमारे द्वारा राज्य करना चाहता है. Amen. We have heard a lot of messages about priestly ministry. Hey, fast, pray, read the Bible. हमने बहुत सारे संदेश सुने हैं इस याजक की सेवकाई के लिए कि प्रार्थना करो, उपवास करो, वचन पढ़ो. I don't think the church doesn't know about the priestly ministry. We all do. मुझे नहीं लगता कि कलीसिया को याजक की सेवकाई नहीं आती, नहीं समझ, सबको पता है. I think very few churches preach about the kingly ministry that a believer has. लेकिन बहुत कम कलीसियाएं हैं जो एक राजा की सेवकाई जो विश्वासियों को मिली है उसको सिखाते हैं. About dominion. राज्य करने के लिए. About ruling over the enemies. प्रभुता करने के लिए अपने दुश्मनों पर. Amen. Amen. That's what kings do, right? ये है जो राजा okay, करते हैं. Okay, let's see what the scripture says. Psalm 110, verse 2. आइए हम देखते हैं वचन क्या कहता है. भजन संहिता 110 उसकी दूसरी आयत. If you're there, say amen. अगर पहुंच गए तो आमेन बोल दें. Amen. Psalm 110, verse 2. The Lord shall send the rod of your strength out of Zion, rule in the midst of your enemies.
तेरे पराक्रम का राजदंड यहोवा सियोन से बढ़ाएगा, तू अपने शत्रुओं के बीच में शासन कर। ओके, so it's a command to us. So ये हमारे लिए एक आज्ञा है परमेश्वर। It's a command. God is telling us we need to learn to rule over our enemies. ये एक आदेश है जो परमेश्वर ने हमें दिया है और कहा है कि हमें सीखना है कि कैसे अपने दुश्मनों के ऊपर हम शासन करें। Now please understand this. You are living in a hostile environment. इस बात को समझें कि जिस वातावरण में आप रहते हैं वो आपके विरोध में है। Amen. We are not in heaven right now. हम इस समय स्वर्ग में नहीं हैं। We are citizens of heaven. हम स्वर्ग के नागरिक हैं। We are living on the earth. लेकिन पृथ्वी पर जी रहे हैं। Amen. And we have an enemy. On the earth. लेकिन एक ऐसा दुश्मन है जो हमारे खिलाफ है, जो पृथ्वी पर है। Jesus Christ has already defeated that enemy. यीशु मसीह ने उस दुश्मन को पहले से हरा दिया है। But now. लेकिन अब। He sent us. अब यीशु ने हमें भेजा है। So please understand, we don't have to fight for victory, we have to maintain the victory. हमें जय पाने के लिए लड़ने की जरूरत नहीं है, लेकिन जो जय यीशु ने पा ली है उसको अपने जीवन में बनाए रखना है। That's why in the Bible Jesus told a parable. He said a man had few servants and he went to the other country and he gave them talents and he said, occupy till I come. इसीलिए यीशु ने एक दृष्टांत बताया बाइबल में और बताया कि एक व्यक्ति था जिसने अपने नौकरों को कुछ टैलेंट्स दिए, उनको कहा कि इसको संभाले रखना जब तक मैं वापस ना आऊं। Occupy till I come. उसको संभाले रखना जब तक मैं वापस ना आऊं। That's the commandment for the church. ये निर्देश है कलीसिया के लिए। Occupy till I come. उसको कब्जे में रखना जब तक मैं वापस ना आऊं। Amen. See, if there was nothing that we have to hold, the Bible says in the book of Revelation, Jesus said, I'm coming soon. Hold what you have. और अगर कुछ हमें थामे रखना नहीं था तो यीशु मसीह ने प्रकाशित वाक्य की किताब में ये कहा कि मैं जल्द ही वापस आ रहा हूं, जो तेरे पास है उसको थामे रह। Amen. Because there is an enemy who wants to steal, to kill and to destroy you. क्योंकि एक दुश्मन है जो आपसे चुराना चाहता है, आपको नाश करना चाहता है, घात करना चाहता है। So please understand, there are now two dynamics of this relationship. इस रिश्ते के दो पहलू हैं। Amen. One is your surrender to God. पहला है आप किस तरह समर्पित हैं परमेश्वर के प्रति। Can you hear? Are you getting what I'm saying? समझ रहे हैं? The first part is your surrender to God. पहला हिस्सा है आप किस तरह से समर्पित हैं परमेश्वर के आगे। The second part is your dominion over Satan. दूसरा हिस्सा है शैतान के ऊपर आपकी प्रभुता। To the level you surrender to God is the level you can have dominion over the enemy. अब जिस हद तक आप परमेश्वर के अधीन समर्पित हो पाएंगे उस ही हद तक आप परमेश्वर आप शैतान के ऊपर राज्य कर पाएंगे। See, that's why many believers don't understand. They think prayers are magic. इसीलिए बहुत से विश्वासी लोग नहीं समझते, उनको लगता है कि प्रार्थना करना तो जादू की तरह। Prayers are not magic. प्रार्थना जादू नहीं है। Because we don't understand the dominion. We keep begging God to do things for which He has given us authority. क्योंकि हम उस प्रभुता को नहीं समझते जो परमेश्वर ने हमें करने के लिए दी है, इसीलिए हम परमेश्वर से गिड़गिड़ाते रहते हैं उन बातों के लिए जो उसने हमें कहा है जिन पे राज करने के लिए। Jesus Christ said, He said, "You shall say to this mountain, 'Be thou uprooted,' and if you say that and do not doubt in your heart, but believe whatever things that you say shall come to pass." That mountain is going to obey you. और यीशु ने कहा, अगर तुम इस पहाड़ से कहो कि उखड़ जाओ और समुद्र में जा गिर और अपने मन में अविश्वास ना करो और ये जान लो कि जो कुछ मैंने कहा है वो पूरा होगा, तो जो तुम कहोगे तुम्हें मिल जाएगा। What is that? इसका मतलब क्या है? That's the kingly ministry. ये वो राजा की सेवकाई है। Amen. That's why Jesus is also the King of Kings. इसीलिए यीशु राजाओं का राजा है। He's also a high priest. वो महायाजक है। So Jesus represented both of these ministries perfectly. So यीशु ने इन दोनों सेवकाइयों को सिद्धता से दर्शाया। Amen. There was never a situation in Jesus his life where he was under the situation. He was always above every circumstance. यीशु के जीवन में कोई ऐसी घटना नहीं है, कोई ऐसा समय नहीं था जब वो परिस्थिति के अधीन आ गया, लेकिन वो हमेशा परिस्थिति के ऊपर राज्य करता रहा। See, when I got born again, जब मैंने नया जन्म पाया, and somebody told me about Matthew 7:7, और किसी ने मुझे मत्ती 7:7 के बारे में बता दिया, ask and you shall receive, कि मांगो तो तुम्हें मिल जाएगा। I was like, wow. मैंने कहा वाह, this is, I have found the lamp, मुझे the magical lamp. मुझे अलादीन का जादुई चिराग मिल गया। You rub it,
उसको रगड़ोगे इन जीसस नेम यीशु के नाम में एंड से व्हाटएवर यू वांट और जो कुछ बोलना है मांगना है मांग लो एंड इट विल बी डन और हो जाएगा बट लाइक यू लेकिन आपकी तरह आई गॉट डिसअपॉइंटेड आफ्टर सम टाइम कुछ समय बाद मैं भी निराश हो गया बिकॉज़ इट डजंट वर्क दैट वे क्योंकि ऐसे काम नहीं करता बिकॉज़ वी डोंट अंडरस्टैंड इट क्योंकि हम समझते नहीं व्हाट जीसस इज ट्राइंग टू से जो यीशु कहना चाह रहे हैं आमेन आमेन सी गॉड इज नॉट अ विश ग्रांटर परमेश्वर इच्छा पूर्ति करने वाला नहीं है Some people are like, what? कुछ लोग कह रहे हैं क्या? Let me say it again. मैं दोबारा कहता हूँ. So that you understand it. ताकि आप समझे. God is not a wish granter. परमेश्वर इच्छा पूर्ति करने वाला नहीं है. He loves to fulfill your wishes. परमेश्वर को प्यार है आपकी चाहतों को पूरा करने. But his role is not the wish granter. लेकिन उसका जो काम है वो इच्छा पूर्ति का नहीं है लाइक फॉर एग्जाम्पल आई हैव टू डॉटर्स मेरी दो बेटियां हैं माय रोल इज नॉट टू फुलफिल ऑल देयर विशेस मेरा ये काम नहीं है कि मैं उनकी सारी मांगों को पूरा करूं डिड यू हियर व्हाट आप समझ रहे हैं क्या अ फादर डजंट मीन दैट व्हाटएवर दे विल आस्क आई विल गिव देम एक पिता होने का ये अर्थ नहीं कि जो कुछ वो मुझसे मांगेंगे मैं उसको पूरा कर दूंगा माय रिस्पॉन्सिबिलिटी is so that they grow up in a godly environment and they fulfill the call for which God has sent them. मेरी जिम्मेदारी ये है कि मैं उनकी देखरेख करूं कि वो एक एक ईश्वरीय वातावरण में पले बढ़ें और अपने जीवन का जो मकसद है उसको पूरा करें. So if I can say it this way, more than your approval, God wants your maturity. तो अगर मैं ऐसे कहूं कि आप परमेश्वर को पसंद करें उससे कई ज्यादा परमेश्वर चाहता है कि आप सयाने हो जाएं. You know, if Ellie says, Daddy, I want this. अगर एली मुझसे कहती है पापा मुझे ये चाहिए. And I say, not right now. अभी नहीं. She says, I'm not your friend. तो वो कहती है मैं आपकी दोस्त नहीं फिर. I say, that's okay with me. मैं बोलता हूँ ठीक है मुझे फर्क नहीं पड़ता. Because my responsibility. क्योंकि मेरी जिम्मेदारी. Is to be a father first. पहले एक पिता की है. My responsibility is not to impress her. मेरी जिम्मेदारी ये नहीं कि मैं उसको पसंद उसको खुश करके रखूं. Please don't misunderstand me. I'm not saying that God will not hear your prayers and give you things. What I'm saying is, we have to understand how the kingdom functions. Please मुझे गलत मत समझना. मैं ये नहीं कह रहा कि परमेश्वर आपकी प्रार्थना सुनके पूरी नहीं करेगा. मैं चाहता हूँ कि आप समझें कि राज्य कैसे काम करता है. Amen. Amen. You. See, in the morning service, we read, let's go to that scripture because then you'll understand what I'm saying. Galatians chapter 4, verses 1. हम एक आयत देखते हैं जो हमने सुबह की सर्विस में देखी थी और आपको तब समझ में आएगा. Galatians chapter 4, verses 1. गलातियों उसका 4 और पहली आयत. Now I say that the heir, as long as he is a child, does not differ at all from a slave, though he is master of all. मैं ये कहता हूँ कि एक वारिस जब तक बालक है, जब तक बच्चा है, हालांकि वो सब वस्तुओं का स्वामी है तब भी उसमें और दास में कोई फर्क नहीं. सो द बाइबल इज टेलिंग अस तो बाइबल ये बता रही है दैट इफ देयर इज अ चाइल्ड हु रिसीव्ड ऑल द इनहेरिटेंस कि अगर एक बच्चा है जिसको विरासत मिल गई है बट इफ दैट पर्सन इज अ चाइल्ड he will never be able to walk into that inheritance lekin jab tak wo bachcha hai tab tak wo virasat par kabza nahi kar sakta virasat ka anand nahi le sakta amen amen see for that child to walk in the inheritance that child has to grow up us virasat par kabza karne ke liye us bacche ko pehle sayana hona padega but majority of people in church they just come that you know I have this prayer Let God do that for me, and that's not wrong, guys. Please understand. लेकिन अधिकतर लोग जो कलीसिया में आते हैं, वो आते हैं कि मेरी ये प्रार्थना है, मेरी ये दुआ है, परमेश्वर इसको पूरा कर दे, और इसमें कोई गलत बात नहीं है. But very few people come with that desire that I want to mature in Christ. लेकिन बहुत कम लोग हैं जो ये चाहत के साथ आते हैं कि मैं परमेश्वर में बढ़ना चाहता हूँ, परमेश्वर में सयाना होना चाहता हूँ. Your physical age has nothing to do with your maturity in Christ. आपकी शारीरिक उम्र का आपकी मसीह में जो उम्र है उससे या मसीह में जो परिपक्वता है उससे कोई रिश्ता नहीं है. Amen. You can be 90 years of age, you can be sitting in the church and your spiritual age is 3 years. हो सकता है कोई 90 वर्ष का हो और कलीसिया में बैठा हो कई सालों से लेकिन अभी भी उसकी आत्मिक उम्र 3 साल हो. And you can be 18 years but you are radically passionate for Jesus, you are mature in Christ and you are of full age. और हो सकता है कोई 18 वर्ष का हो शरीर में लेकिन वो मसीह के लिए दीवाना हो और सयाना हो और मसीह में बढ़ रहा हो और परिपक्व हो. Amen guys, are you getting what I'm saying?
So if you're wondering why doesn't this stuff work in my life, man? तो अगर आप कल्पना करते हैं कि मेरी जिंदगी में ये चीजें काम क्यों नहीं करती? I have said in Jesus name भी लगाया प्रार्थना के आखिरी में. मैंने तो प्रार्थना के आगे ये भी बोला कि यीशु के नाम में. Because God wants you to grow up. क्योंकि परमेश्वर चाहता है कि आप बड़े हो जाएं. Come on, it's time you turn to your neighbor and say it's time to grow up. अपने पड़ोसी को देखें और कहें समय है कि बड़े हो जाएं. Amen. It's time to grow up. समय है कि बड़े हो जाओ. It's time to come out of that Christianity wherein please pray for me. मेरे बच्चे नहीं पढ़ रहे, मेरे बच्चे चंचल हैं, मेरे पेट में दर्द है. And all of that is okay. But what I'm saying is, guys, God has called you to walk as the son of God. और ये समय है कि हम उन सारी बातों से बड़े हो जाएं, क्योंकि परमेश्वर चाहता है कि हम उसके बेटे के स्वरूप में जिएं. God has called you to walk as his heir on this earth. परमेश्वर ने आपको इसलिए बुलाया है कि आप उसके वारिस की तरह इस पृथ्वी पर चलें और फिरें. And that's why you have to understand both the ministries. और इसीलिए आपको ये दोनों सेवकाइयां समझनी जरूरी हैं. That's why you have to understand the priestly ministry and the kingly ministry. इसीलिए जरूरी है कि आप याजक की और राजा की दोनों की सेवकाइयों को समझें, उसमें चलें. Amen. The Bible talks about Israelites. God gave them a land. और बाइबल बात करती है इज़राइलियों की, परमेश्वर ने उनको एक देश दिया. Like God has given us so many promises. जैसे परमेश्वर ने बहुत सारे वायदे हमें दिए हैं. How many people know that by the stripes of Jesus we are healed? कितने लोग जानते हैं कि यीशु के कोड़े खाने से हम चंगे हो गए हैं? How many people also know that it's not simple like that? कितने लोग ये भी जानते हैं कि इतना सरल नहीं है? That you just say it and you get healed. कि आपने बोला और चंगे हो गए. Is that true or not? है कि नहीं है? Is that true or not? है कि नहीं है? There are 7,000 promises for believers in the Bible. 7,000 वायदे हैं परमेश्वर ने अपने वचन में जो विश्वासियों के लिए दिए हैं. And many times we think that the blessing or the promises will fall on our lap. और अधिकतर लोग ये सोचते हैं कि जो वायदे हैं अपने आप एक दिन हमारी गोद में आके गिर जाएं. And that doesn't happen. पर ऐसा नहीं होता. You have to learn to possess your land. आपको सीखना पड़ेगा कि अपने उस देश पर कैसे कब्जा करना है. Did you hear what I said? आपने सुना मैंने जो कहा? You will have to learn to possess your land. आपको सीखना पड़ेगा कि अपने उस वायदे के देश पर कब्जा कैसे करूं. The land that God has for you, I'm not talking about the physical land. Maybe God has a land for you. I'm talking about a spiritual promise. मैं उस शारीरिक देश की बात नहीं कर रहा हूं. हो सकता है परमेश्वर आपके लिए जमीन जायदाद रखी हो, लेकिन उसकी बात नहीं कर रहा मैं, उन आत्मिक वायदों की बात कर रहा हूं. The land that God had for Israelites. जो देश परमेश्वर ने इज़राइलियों के लिए रखा था. God said, I have given this land for you. परमेश्वर ने कहा कि मैंने ये देश तुम्हारे लिए दे दिया है. And they got excited. Woohoo! और वो बहुत उत्साहित हो गए. Like we get excited. जैसे हम उत्साहित हो जाते हैं. Amen. And then we meet life. और फिर जिंदगी से हमारा मिलन होता है. It sounded on that Sunday sermon. और फिर हम कहते हैं संडे सर्मन में जितना आसान लग रहा था उतना आसान तो नहीं है. And these Israelites, they are so excited, they go to the land and then they see these giants on the land. और ये इजरायली लोग खुशी खुशी उस देश में जाते हैं जो परमेश्वर ने उनको दिया था, और वहां जाकर देखते हैं कि इतने बड़े बड़े दानव हैं वहां पे तो. And they come back with a bad report. और एक बुरी खबर के साथ वो लोग वापस आते हैं. Hear carefully what I'm saying. ध्यान से सुनना जो मैं कह रहा हूं. Just because there are giants in your promise doesn't mean God has not promised you that. सिर्फ इसलिए कि जो वायदा आपको किया गया है उसमें बड़े दानव हैं, बड़ी चुनौतियां हैं, इसका ये मतलब नहीं कि परमेश्वर ने आपको वो चीजें वायदे में नहीं दी हैं. Just because the situations are against you doesn't mean that God doesn't want you to prosper in that area. सिर्फ इसलिए कि परिस्थिति आपके विपरीत है जिस वायदे को आप भरोसा कर रहे हैं परमेश्वर के लिए, इसका यह मतलब नहीं कि परमेश्वर नहीं चाहता आपको वो वायदा मिले. Amen. So these people go there and they see the size of these giants. So वो ये लोग वहां जाते हैं उस देश में और इन दानवों के चिन्हों को देखते हैं. Now my question is, मेरा सवाल ये है, God, परमेश्वर, you gave this land to Israelites. आपने ये देश इज़राइलियों को दिया था. Why not remove the giants first? तो पहले क्यों ना उन दानवों को हटा देते? Right? Why not give them a clean, nice, beautiful land? है कि नहीं? क्यों ना उनको एक खूबसूरत, साफ देश देते? Because क्योंकि God wanted them to possess the land by removing the giants.
क्योंकि परमेश्वर चाहता था कि इजरायली उस देश पर कब्जा करे वहां के दानवों को हटा करके. I'll tell you why. बताता हूं क्यों. Because if God would have given them the land in a platter, क्योंकि अगर परमेश्वर ने एक प्लेट पे रख करके उनको खूबसूरती से वो देश दे दिया होता, and they would have not learned to possess it by faith, और इजरायलियों ने ये सीखा ना होता कि विश्वास से कैसे हासिल करना है. After some time, कुछ समय बाद, these giants would have come back and kicked Israelite out of that land and again taken that land back. ये दानव वापस आए होते और इजरायलियों को वहां से मार कर निकाल दिया होता और वो जगह वापस ले ली होती. Amen. See, it's amazing when people, you come to church and somebody prays for you and you get healed. और ये बहुत अच्छा है जब आप कलीसिया में आते हैं, कोई आपके लिए प्रार्थना करता है और आप चंगे हो जाते हैं. Praise God for that. प्रभु का धन्यवाद हो इसके लिए. Awesome. बहुत अच्छा है. But it's not good if you have known Jesus for years and years and still you are looking for a human hand to receive your healing. लेकिन ये अच्छा नहीं अगर सालों साल आप परमेश्वर के साथ चल रहे हैं, उसके साथ रिश्ता है आपका, और आज भी आप एक मनुष्य का हाथ तराश रहे हैं अपनी चंगाई के लिए. मैं अपनी चंगाई पे भरोसा कर रहा हूं. Can you believe with me? क्या मेरे साथ इस बात में विश्वास करोगे? क्या मेरे साथ सहमत होगे? The promise when you go to somebody and say, can you believe for me? लेकिन समस्या यहाँ पर है जब आप किसी के पास जाके कहें कि क्या तुम मेरे लिए विश्वास करोगे. जॉन जी लेक ऐसे कहते थे, amazing, incredible man of God. अद्भुत परमेश्वर के वचन थे. He used to say that instant healing और वो कहते is many time a curse for people. और वो कहते थे कि उसी समय हो जाने वाली जो चंगाई है कई बार लोगों के लिए श्राप बन जाती है. Why? क्यों? Because people come to church. कई लोग कलीसिया आते हैं. They get instantly healed. और पहली बारी में ही चंगे हो जाते हैं. And then they go back into their life. और फिर वापस अपनी जिंदगी में चले जाते हैं. And never care to grow in the Lord. और कभी परवाह नहीं करते कि मैं मसीह में अपने जीवन में बढूं. Do you know that there are many people in the church? They have grown in the church, but they have grown. Mean physically they have grown in the church, but they have never grown in Christ. आपको पता है कलीसिया में ऐसे लोग भी होते हैं जो अपनी उम्र में तो बढ़ गए लेकिन मसीह में नहीं बढ़े. Ouch. Do you not like this message? पसंद नहीं आ रहा संदेश? It's so much silence. बहुत सन्नाटा है. Everybody's like, man, tell us something. How blessed we are. You are blessed. हमें ये बताओ हम कितने आशीषित हैं. आप आशीषित हो. I'm telling you how to walk in it. मैं ये बता रहा हूँ कि उन आशीषों में चलना कैसे है. Amen. You read the scripture. If you will not mature in the kingdom, you will always walk as a baby. अगर राज्य में सयाने नहीं होंगे तो हमेशा एक बच्चे की तरह चलेंगे. You know what is the difference? See, Eliana, you know, she would always say, "Papa, candy, toffee, lollipop." और एलियाना हमेशा ऐसी मांगे करती है, चॉकलेट चाहिए, कैंडी चाहिए, टॉफी चाहिए. Right? But when she grows up, लेकिन जब वो बड़ी हो जाएगी, and she would know, hey, whatever my father has belongs to me. उसको पता लगेगा कि जो कुछ मेरे पापा के पास है मेरा ही तो है. Now when she grows up, see, right now the difference is, right now, if I give her 5,000 rupees. फर्क ये है कि अभी इस समय अगर मैं उसको 5,000 रुपए दे दूंगा, she will buy lollipops for 5,000 rupees. तो वो 5,000 रुपए की लॉलीपॉप खरीद के ले आएगी. True or not? है कि नहीं? Right? But when she will grow up, लेकिन जब वो बड़ी हो जाएगी, her priorities will change. उसके जीवन में जो महत्व है चीजों का वो बदल जाएगा. Amen? Then she will not want the inheritance to buy lollipop. She will know that she is an heir of her father. जब वो बड़ी होगी तो उसको मालूम होगा कि उसको विरासत इसलिए नहीं चाहिए कि उसको लॉलीपॉप खरीदने, लेकिन वो जानती होगी कि अपने पिता की वारिस है वो. That's why church, we need to grow in Christ. इसलिए कलीसिया हमें मसीह में बढ़ना जरूरी है. So that you can walk as the sons of God. ताकि आप परमेश्वर के पुत्रों के रूप में चल पाओ. Amen. Amen. That is our inheritance. ये हमारी विरासत है. Jesus Christ manifested what a son of God walking on earth looks like. यीशु मसीह ने करके दिखाया कि जब परमेश्वर का पुत्र पृथ्वी पे चले तो वो कैसा नजर आता है. It's not a jargon. It's not a title. We are the children of God. ये कोई ओहदा नहीं है कि हम परमेश्वर की संतान हैं. It's a place that God has kept for us. ये एक स्थान है जहाँ परमेश्वर ने हमें रखा है. Amen. Amen. All right. Are you with me, guys? मेरे साथ हैं. Amen. One of the way you can be a master over sin. Do you want to know that? How you can always be master over Satan. और एक तरीका जिससे आप हमेशा शैतान के ऊपर प्रभुता कर सकते हैं, उसके स्वामी की तरह जी सकते हैं, जानना चाहते हैं? Right. Do you remember in the garden what was the promise given to Adam and Eve? आपको याद है उस बगीचे में आदम और हवा को क्या वादा दिया गया था? That they will have dominion over everything that creeps on the face of the earth. कि वो हर एक
चीज पर, हर एक प्राणी पर, चाहे वो जो रेंगते हों पृथ्वी पर, उन पे प्रभुता करेंगे. They had dominion over the snake. उनको सांप पर प्रभुता दी गई थी. Think about that. सोचें इस बारे में. They got deceived from something that they had dominion over. वो किसी ऐसी बात से धोखा खा गए जिसके ऊपर उनको अधिकार था. Amen. So God has given us dominion. परमेश्वर ने हमें प्रभुता दी है. And God wants not only that you have this relationship with Christ, but He also wants that through that relationship you learn to walk in dominion, because that's our call. और परमेश्वर केवल यही नहीं चाहता कि आपका रिश्ता यीशु मसीह के साथ हो, लेकिन वो ये चाहता है कि इस रिश्ते के द्वारा आप उस प्रभुता में जीना सीखे जो परमेश्वर ने आपके लिए रखी है. Okay, so the way by which you can always have dominion over Satan is to develop righteousness conscience. अच्छा, consciousness, sorry. So जो तरीका है जिससे आप हमेशा हमेशा शैतान के ऊपर प्रभुता कर सकते हैं, उस पे उसके स्वामी की तरह जी सकते हैं, वो है धार्मिकता की मानसिकता बना लेना. Amen, church, are you with me? If you focus and if you give time to build the righteousness consciousness in you, you will always be a master over Satan. अगर आप इस बात में जानबूझ के समय देंगे, अगर अपनी मानसिकता को मजबूत करेंगे, धार्मिकता की मानसिकता बना लेंगे, तो आप हमेशा शैतान के स्वामी की तरह जिएंगे. Why? क्यों? Because the only weapon Satan has is guilt and condemnation. क्योंकि एकमात्र हथियार जो शैतान के पास है वो है दोष लगाना. The church has made Satan so powerful. He isn't powerful. कलीसिया ने शैतान को इतना सामर्थी बना लिया है अपनी कल्पनाओं में, वो नहीं है सामर्थी. Can I say it again? Satan is not powerful. शैतान सामर्थी नहीं है. Can I say it again? Satan is not powerful. शैतान सामर्थी नहीं है. Can I say it again? Satan is not powerful. शैतान बिल्कुल भी सामर्थी नहीं है. Jesus Christ, our Lord Jesus Christ said, "All authority, all power in heaven and on earth has been given unto me." हमारे प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि स्वर्ग और पृथ्वी का सारा अधिकार मुझे दिया गया है. Okay, let's do a maths lesson. Maths, गणित का लेसन. Okay, if all authority, अगर सारा अधिकार, all power, सारी सामर्थ, belongs to Jesus, यीशु मसीह के पास है, how much does Satan have? तो शैतान के पास कितना बचा? How much? Are you sure? पक्का शून्य. Are you sure? पक्का. Do you really believe that? सच में मानते हो ये बात? The only weapon Satan has is he will speak lies and try to deceive you so that you start doubting what God has said to you. That's what he did with Adam and Eve. एकमात्र हथियार जो शैतान के पास है वो ये है कि वो आपसे झूठ बोलता है ताकि वो आपको भरमा सके, धोखा दे सके, जिसके कारण आप परमेश्वर की बात पे विश्वास ना करो जो परमेश्वर ने आपसे कही है. यही तो उसने अदन की वाटिका में आदम और हवा के साथ किया. The biggest trap that he wants you to get deceived in is he wants you to believe that what Jesus Christ has done is not enough. सबसे बड़ा फंदा जिसमें वो आपको धोखा देना चाहता है वो ये है कि किसी तरह से आप इस बात के लिए राजी हो जाओ कि जो यीशु मसीह ने किया है आपके लिए वो काफी नहीं है. He wants you to believe, वो चाहता है कि आप इस बात में सहमत हो जाओ, that God has not accepted you fully. कि परमेश्वर ने अभी पूरी तरह आपको ग्रहण नहीं किया. That yes, God loves you, but there are some conditions, and when you don't fulfill them, man. हाँ, परमेश्वर आपसे प्यार तो करता है, लेकिन कुछ शर्तें लागू होती हैं. अगर आप उनको पूरा नहीं करेंगे तो फिर दिक्कत है. He wants you to believe, वो चाहता है कि आप मान लो, that the voice that you heard of Father, it's not true. कि पिता की आवाज जो आपने सुनी वो सच नहीं. What God says about you is not true. जो परमेश्वर आपके बारे में कहता है वो सच नहीं. That's what he did with Adam and Eve. यही है जो उसने आदम और हवा के साथ. He went to Adam and Eve and he said, "Has God really said?" वो आदम हवा के पास गया और कहा, क्या सच में परमेश्वर ने ऐसा कहा है? Many times he brings this doubt in our heart. कई बार वो हमें भी यही संदेह देता है. Am I really righteous? क्या मैं सच में धर्मी हूँ? Am I really holy? क्या मैं पवित्र हूं सच में? Because I did this. क्योंकि मैंने तो ये किया था. And that is the way he has dominion over us.
और ये वो तरीका है जिससे शैतान हम पर प्रभुता करता है. इफ यू कैन बिल्ड दिस righteousness consciousness, लेकिन अगर आप इस धार्मिकता की मानसिकता को मजबूत कर लें, इफ यू कैन अंडरस्टैंड दैट द वर्क दैट जीसस डिड आई कंप्लीटली ट्रस्ट ऑन व्हाट द लॉर्ड जीसस क्राइस्ट हैज डन, अगर आप ये बात समझ ले जो यीशु मसीह ने पूरा किया है मैं पूरी तरह उस बात पे उस काम पर भरोसा करता हूं, then he will never be able to deceive you. तो वो कभी भी आपको भरमा नहीं पाएगा. He will not be able to bring condemnation in your heart. वो आपके हृदय में दोष नहीं ला पाएगा. Do you know faith and condemnation don't work together? क्या आप जानते हैं विश्वास और दोष साथ में काम नहीं करते? Try going and praying for somebody when your heart is condemning you. जाएं किसी के लिए प्रार्थना करने की कोशिश करें जब आपका दिल आप पर दोष लगा रहा हो. You'll not have boldness. हिम्मत नहीं होगी प्रार्थना करने की. And there is only one way you can walk into the throne of grace, and that is only through boldness. और एक ही तरीका है परमेश्वर के उस अनुग्रह के सिंहासन के सामने आने का, वो है हिम्मत करके. And I was just thinking, why do you think the doors of the throne of grace opens with boldness? और मैं सोच रहा था इस बारे में कि आप ऐसा क्यों लगता है कि केवल हिम्मत करने के द्वारा ही वो अनुग्रह के सिंहासन के सामने जो दरवाजे हैं खुल जाते हैं. Because only sons can approach the throne of grace. क्योंकि केवल बेटे हैं जो परमेश्वर के अनुग्रह के सिंहासन के सामने आने की हिम्मत करेंगे. Only sons can approach the throne of grace boldly. केवल बेटे हैं जो अनुग्रह के सिंहासन के सामने आने की हिम्मत करेंगे. Because they know that it's not about their righteousness, but it's about God's righteousness. क्योंकि उनको तो ये पता है कि ये उनकी धार्मिकता का मुद्दा नहीं है, ये मसीह की धार्मिकता है जो परमेश्वर ने हमें दी है. See guys, Hina, can you show me that picture? That's what many people don't understand. See, it's not your conduct, okay? ये आपके काम नहीं है. Okay, so that's the 100% is God's perfect standard. So जो परमेश्वर की सिद्धता का स्तर है वो 100% है. Right? The graph that you are seeing, that's your conduct. जो graph आपको दिखाई दे रहा है ये हमारे दिन प्रतिदिन के काम है. Now, I don't care who you are, until you are an angel, your graph will never be on 100 all the time. अब मुझे परवाह नहीं आप कौन हैं, लेकिन इतना बता देता हूं जब तक आप स्वर्गदूत नहीं बन जाएंगे तब तक आपका जो ग्राफ है वो 100 पर टिका नहीं रहेगा. Right? Your conduct will go up and down. आपका जो दिन प्रतिदिन के काम है उसमें ग्राफ ऊपर नीचे होता रहेगा. You know, someday you will feel very holy. किसी दिन आपको बहुत पवित्र महसूस होगा. The next day आप किसी को दे देंगे गोली. अगले दिन उतना पवित्र महसूस नहीं होगा. This was a holier example. Right? So are you getting what I'm saying? Some days you will feel like, man, there is nobody as holy as I am. किसी दिन तो आपको लगेगा कि मेरे जितना पवित्र तो कोई है ही नहीं दुनिया में. Because I have fasted for 40 days. क्योंकि मैंने 40 दिन का उपवास अभी खत्म किया. And then there are some days you will feel there is nobody more wretched sinner than I am. और फिर किसी दिन आपको लगेगा कि मेरे जितना भ्रष्ट पापी तो दुनिया में पैदा ही नहीं हुआ. So this conduct will go up and down. तो ये जो काम है हमारे प्रतिदिन के वो ऊपर नीचे होते रहेंगे. Understand, but if our walk with God, if the authority that God has given us, if it depends upon our conduct, then your that's why many believers' life is like a roller coaster. लेकिन अगर परमेश्वर का जो साथ रिश्ता है हमारा, अगर वो इस बात पर निर्भर है कि हमारे काम कैसे हैं, तो इसीलिए बहुत सारे विश्वासी की जो जिंदगी है वो रोलर कोस्टर की तरह है. Amen. So they'll come to church, they'll hear a message, they'll go home and they'll say, I am the righteousness of God. तो कलीसिया आएंगे और एक संदेश सुनेंगे और घर जाएंगे बोलेंगे मैं परमेश्वर में मैं मसीह में परमेश्वर की धार्मिकता हूं. And then they'll mess up and they'll say, प्रभु मैं पापी हूं. और फिर गलती हो जाएगी और वो अपने आप को कोसेंगे. So मैं righteous हूं. तो I am righteous. मैं पापी हूं. और I am a sinner. मैं righteous हूं. I am righteous. मैं पापी हूं. I am a sinner. मैं righteous हूं. I am righteous. Sunday को मैं righteous हूं. Sunday I am righteous. आगे आपको बताएं. Amen? But our relationship with God is not like that. लेकिन हमारा रिश्ता परमेश्वर के साथ ऐसा नहीं है. See, that's why you have to understand it, church. Unless you understand the righteousness, enemy will always be able to deceive you. इसीलिए कलीसिया आपको ये समझना पड़ेगा क्योंकि जब तक धार्मिकता नहीं समझोगे दुश्मन धोखा देता रहेगा. Amen? That's why, you know, usually what happens is, I don't know if about you, but if, for example, somebody calls you and says, there is this woman and she's manifesting badly. I want you to come and cast that demon out. इसलिए अक्सर ऐसा होता है कि कोई कॉल करता है बोलता है कि एक स्त्री है जिनमें दुष्ट आत्मा है और वो बहुत भयंकर इस टाइम हो रहा है आप आ जाओ जल्दी से बस. Now the first thing you do is and we do is. So पहली चीज जो हम करते हैं और सब करते हैं. I think अभी थोड़ा श्योर नहीं है निकलेगी नहीं निकलेगी. तो we check our heart ourselves and अभी प्रे नहीं करी बहुत टाइम से. हाँ कल बोलते हैं कल आज रात टंग से प्रे करेंगे 6 घंटे.
So I'm not sure if I'll be able to cast the demon out because I haven't prayed in a while. So I'll probably pray tonight for 6 hours and tell them I'll come tomorrow. Why? क्यों? Because we trust in our ability. क्योंकि हम अपनी योग्यता पे भरोसा करते हैं. We don't trust that we are carrying Jesus with us. हमें ये भरोसा नहीं कि यीशु मसीह हमारे अंदर उसको लेके हम चलते हैं. Okay. So guys, I want to take you to the scripture. 1 Corinthians 1:30. पहला कुरिन्थियों 1 उसका 30 देखते हैं हम. Okay. Just 7 minutes to go, guys. All right. No, but yeah. So 1 Corinthians 1:30. Guys, are you alive? Kya aap jeevit hain? Are you sure? Pakka. Okay. But of him you are in Christ Jesus. See, it's the work of God. It's not your work. Parantu uski or se tum Masih Yeshu mein ho. Who became for us? Say for us. What does for us means? You understand what for us means, right? That Jesus became for us. What did he became for us? No. Ye sin se bahar aa jao. He became sin as well. But abhi kuch aur. But of him you are in Christ. So see, understand, that means it is the work of God put you in Christ. It's not like I put myself in Christ by my faith. No, it's God's doing. God put you in Christ. और बाइबल कह रही है परंतु उसकी ओर से, यानी कि परमेश्वर की ओर से तुम मसीह में हो, यानी कि परमेश्वर ने हमें मसीह में डाला है. ऐसा नहीं कि हमने विश्वास किया तो हमने अपने आप को मसीह में डाल लिया, लेकिन परमेश्वर ने हमें मसीह में डाला है, उसका काम है. Okay, it's God's doing. Amen, परमेश्वर ने किया है. Amen. Amen. Who became for us wisdom from God. जो परमेश्वर की ओर से हमारे लिए ज्ञान ठहरा. Wow. Do you know what that means? क्या आपको पता है इसका मतलब क्या है? That you always have the access to wisdom of God. कि आपके पास हमेशा परमेश्वर की बुद्धि, परमेश्वर का ज्ञान, उसमें आप चल सकते हैं. Okay, a quick Bible quiz. Okay, which man had the greatest wisdom in the Bible? किस मनुष्य के पास सबसे ज्यादा बुद्धि थी बाइबल के हिसाब से? No, Jesus. यीशु के पास. Because Jesus said, "A greater than Solomon is standing here," right? क्योंकि यीशु ने कहा, सुलेमान से बड़ा यहाँ पर खड़ा हुआ है. Amen. So it was not Solomon; it was Jesus. सुलेमान नहीं था, यीशु था. And then now the Bible says, Jesus became for us wisdom. और अब बाइबल कह रही है कि यीशु हमारे लिए बुद्धि बन गया, ज्ञान बन गया. The Bible says that keys of wisdom and knowledge are in Christ Jesus. बाइबल कहती है जो बुद्धि और ज्ञान की कुंजियाँ हैं, वो मसीह यीशु में हैं. That means you have the access to the wisdom of God all the time. इसका मतलब परमेश्वर की बुद्धि में हमें हम उस बुद्धि में चल फिर सकते हैं. That means next time a person tells you you fool. इसका मतलब अगली बार कोई आपसे कहे बेवकूफ. You say no, Jesus is my wisdom. तो कहना यीशु मेरी बुद्धि है. Jesus Christ is my wisdom. यीशु मेरी बुद्धि है. Amen. Next time you doubt. अगली बार अगर संदेह हो. Remember this scripture. तो इस आयत को याद रखना. Okay, not only did he become wisdom. Let's read again. सिर्फ बुद्धि नहीं बन गया हमारे लिए. He became righteousness for us. लेकिन वो हमारे लिए धार्मिकता बन गया. हिंदी में गलत लिखा है. So that means my righteousness is not my righteousness. My righteousness is Jesus. इसका मतलब मेरी धार्मिकता मेरी खुद की धार्मिकता नहीं है. मेरी धार्मिकता यीशु मसीह स्वयं है. Amen, church. Next time you have a doubt whether you are righteous or not. अगली बार जब इस बात पे संदेह हो कि मैं धर्मी हूं कि नहीं हूं, लुक टू जीसस. तो यीशु की ओर देखना. बिकॉज सी आई डिडंट डू एनीथिंग, ही बिकेम फॉर मी राइटियसनेस. क्योंकि देखो मैंने कुछ नहीं किया, वो खुद ब खुद मेरे लिए धार्मिकता बन गया. नाउ हियर केयरफुली चर्च, ध्यान से सुनना. दैट मींस व्हेन द एनिमी अक्यूजेस यू, इसका मतलब जब दुश्मन आप पे आरोप लगाता है, जीसस स्टैंड्स बिफोर यू एंड सेज आई एम हिज राइटियसनेस. तो यीशु आपके सामने खड़ा होकर के कहता है कि मैं इसकी धार्मिकता हूं. दैट्स व्हाई द बाइबल सेज इन 1 John 3, little children, I tell you, do not sin. इसीलिए पहला योहन्ना में ऐसा लिखा है कि छोटे बच्चों मैं तुमसे कहता हूँ पाप मत करो. Because believers who keep on doing the same thing again and the same sin again, they're little children. क्योंकि वो विश्वासी जो बार-बार एक ही पाप करते हैं, एक ही गलती करते रहते हैं, वो छोटे बच्चे हैं. 10 साल हो गए सिगरेट नहीं छूट रही. You know, not to condemn anyone. किसी पे दोष लगाने के लिए. What I'm saying is. Apostle John is saying, little children, I tell you, do not sin. प्रेरित योहन्ना ये कहते हैं छोटे बच्चों मैं तुमसे कह रहा हूँ पाप मत करो. But if any man sins,
और आगे लिखते हैं, लेकिन अगर कोई व्यक्ति पाप करे, we have Jesus Christ the righteous. तो हमारे पास यीशु मसीह जो धर्मी है वो है. What does that advocate Jesus say before the Father? तो वो वकील जो हमारे लिए ठहरा है मसीह यीशु, वो क्या कहता है पिता के सामने? What does he proclaim before the enemy? वो क्या घोषणा करता है दुश्मन के सामने? When Satan comes to accuse you, Jesus stands and says, "I am his righteousness." जब दुश्मन आपके खिलाफ आरोप लगाने के लिए आता है, आप पर दोष लगाने के लिए आता है, तो यीशु आपके आगे खड़े होकर कहता है कि मैं इसकी धार्मिकता हूं. Okay. Guys, it's plain simple in the Bible, right? आसान है बाइबल में. There in the Bible. सरल रूप में लिखा हुआ है. So please understand. If Jesus Christ is my righteousness, अगर यीशु मसीह मेरी धार्मिकता है, that means my righteousness doesn't go up and down, it remains constant before God. इसका मतलब मेरी धार्मिकता ऊपर और नीचे नहीं होती, परमेश्वर के सामने मेरी धार्मिकता बराबर बनी रहती है. And Jesus Christ becomes my righteousness, what does that mean? और यीशु मसीह मेरी धार्मिकता बन गया, इसका मतलब क्या है? That means, इसका मतलब, the Father, you know, righteousness has to do with placement. Do you know placement, position? धार्मिकता का जो अर्थ है वो स्थान है जहां आपको रखा गया है. Okay, that's why when Adam, when sin entered into the garden, the first question that God asked him, Adam, Adam, where are you? Not what have you done, where are you? It was a question about the position, not about a doing. इसीलिए जब बगीचे में पाप ने प्रवेश किया तो पहला सवाल परमेश्वर ने आदम से पूछा वो ये नहीं था कि आदम आदम तूने क्या कर दिया. पहला सवाल ये था कि आदम आदम तू कहां है, क्योंकि जिस स्थान पर तुझे रखा गया था तू वहां नहीं. See, that's why many time we don't understand how beautiful new covenant is. इसीलिए कई बार हम लोग नहीं समझते कि नया नियम कितना खूबसूरत है, नई वाचा कितनी खूबसूरत है. If we read the book of Ephesians, it's one of my favorite books in the Bible. अगर हम इफिसियों की पत्री पढ़ें, जो मेरी पसंदीदा पत्रियों में से एक है बाइबल में, it says when we were dead in our sins and trespasses. वो कहती है जब हम अपने पापों में, अपने गुनाहों में मरे ही हुए थे, God raised Christ. परमेश्वर ने मसीह को जिंदा कर दिया. And he raised us together with him. और मसीह के साथ हमें भी जिंदा कर दिया. And made us sit with him in the heavenly places. और स्वर्ग में उसके साथ हमें बैठा दिया. If I can say it this way. अगर मैं ऐसा कहूं. The Father treats you like he treats Jesus. पिता आपके साथ आपको उसी नजरिए से देखता है जिस नजरिए से वो यीशु को देखता है. For some people it's very hard to कुछ लोग understand. कुछ लोगों के लिए बहुत कठिन है. Do you know as pride, as much as wicked sin pride is, so self pity is the same. क्या आप जानते हैं जितना घिनौना अपराध घमंड करना है उतना ही घिनौना अपने आप को तुच्छ करना है. We don't say what God says about us. हम वो नहीं कहते परमेश्वर जो हमारे बारे में कहता है. Amen. Why can't we say what God says about us? हम क्यों वो नहीं कह सकते जो परमेश्वर हमारे बारे में कहता है? How many of you can boldly say that I am a righteous man? आप में से कितने हिम्मत करके कह सकते हैं कि मैं एक धर्मी इंसान हूं? Okay. Few people still cannot say that, but that's okay. Why? क्यों? Because Jesus Christ is my righteousness. क्योंकि यीशु मसीह मेरी धार्मिकता है. Amen. Jesus Christ is my righteousness. यीशु मसीह मेरी धार्मिकता है. Can I tell you why so many believers are living in lack and are sick? Because many don't understand righteousness. पता है क्यों बहुत सारे विश्वासी कमी घटी में जीते हैं और बीमार हैं? क्योंकि वो धार्मिकता नहीं समझते. You'll say what? आप बोलोगे क्या? Okay, let's see one scripture. Hallelujah, hallelujah. Are you alive? Hallelujah. क्या आप जीवित हैं? Okay, let's go to Psalm 92. We'll read verses 12 to 14. भजन 92 उसका 12 से 14 हम पढ़ें. How many people will say I'm righteous? Come on, show me your hand. कितने लोग कहेंगे? As if you really believe it. सच में पूरे मन से विश्वास करते हुए. You know the Bible says Abraham was a righteous man. पता है Job was a righteous man. Noah was a righteous man. Bible कहती है अब्राहम एक धर्मी व्यक्ति था. नूह एक धर्मी व्यक्ति था. Come on, say your name and say I'm a righteous man. अपना नाम कहें और कहें मैं धर्मी हूँ. How dare you say you're righteous? हिम्मत कैसे होगी कहने की तुम धर्मी हो? Satan will say, भूल गया बुधवार को क्या कर रहा था. And Satan will
शैतान आपको याद दिलाएगा, have you forgotten what you were doing on Wednesday? No, but you learn to speak the word that Jesus Christ is my righteousness. लेकिन आप वो वचन को बोलना सीखे कि यीशु मसीह मेरी धार्मिकता है. So if you are really, you believe that you are righteous? क्या सच में मानते हो कि आप धर्मी हो? Okay, let's see then what the Bible says about righteous. वचन धर्मियों के लिए क्या कहता है? The righteous shall flourish like a palm tree. धर्मी लोग खजूर के समान फूले फलेंगे. Amen? किसके समान फूलोगे फलोगे आप लोग? सुमित बोल ले खजूर. So the Bible is saying you'll flourish like a palm tree. Bible कह रही है खजूर के पेड़ की तरह आप फूलेंगे फलेंगे. Amen? Amen. So अपने पड़ोसी को देखिए और बोलिए आप खजूर हैं. Look at your neighbor and say you are a palm tree. अरे बोल ही नहीं रहे कुछ लोग. ये बाइबल में लिखा है भाई. बोलिए उनको देखिए क्योंकि वो धर्मी है. बोलिए आप खजूर हैं. आप खजूर ही नहीं, आप खजूर का पेड़ हैं. Amen. So how will you flourish? कैसे फूले फलेंगे आप? Do you know after this scripture I began to read about palm tree. आपको पता है इस आयत के बाद ना मैं खजूर के पेड़ों के बारे में पढ़ने लग गया. Why does Bible say we'll flourish like palm tree? कि बाइबल ये क्यों कहती है कि हम खजूर के पेड़ की तरह फलेंगे फूलेंगे? Because क्योंकि palm tree is the only tree that is an evergreen tree. पतझड़ नहीं होती. क्योंकि खजूर का पेड़ इकलौता ऐसा पेड़ है जो हमेशा हरा भरा रहता है, उसके पत्ते झड़ते नहीं है. Amen. So that means evergreen. जनवरी हो, फरवरी हो, मार्च हो, अप्रैल हो, evergreen. इसका मतलब हर मौसम में आप हरे भरे रहेंगे, कोई भी महीना क्यों ना हो. दूसरी बात, only palm tree is the tree that can stay green in a desert. No other tree can survive. केवल खजूर का पेड़ ही वो पेड़ है जो बिल्कुल सूखे रेगिस्तान में भी हरा भरा रहेगा और कोई पेड़ टिक नहीं सकता. That means इसका मतलब इकोनॉमी में गो डाउन, अर्थव्यवस्था डगमगा सकती है. जॉब्स में गो, नौकरियां जा सकती हैं. जीडीपी कैन गो डाउन एंड डाउन एंड डाउन, और जो देश की जीडीपी है वो माइनस में जा सकती है बहुत ज्यादा. बट स्टिल द राइटियस विल फ्लरिश लाइक अ पाम ट्री. पर फिर भी जो धर्मी जन है वो एक खजूर के पेड़ की तरह फलेंगे फूलेंगे. Amen. That means even when the environment is completely opposite to you, you will still flourish. इसका ये मतलब है जब वातावरण आपके विपरीत होगा तब भी आप फूलेंगे और फलेंगे. Amen. But you have to believe that you are righteous. लेकिन उससे पहले आपको ये मानना जरूरी है कि आप धर्मी हो. And why are you righteous? और धर्मी क्यों हो? Because Jesus is my righteousness. क्योंकि यीशु मसीह आपकी धार्मिकता है. Amen. All right. He shall grow like a cedar in Lebanon. वो लबानोन के देवदार की तरह बढ़ते रहेंगे. Have you seen cedar trees? आपने देवदार पेड़ों को देखा है? They are very tall. बहुत ऊंचे लंबे चौड़े होते हैं. Amen. That means इसका मतलब your growth in life will be like cedars. इसका मतलब आपकी जो बढ़ोतरी होगी जीवन में वो उस देवदार के पेड़ों की तरह. Amen. That's what the Bible is saying, right? ये है जो बाइबल कह रही है. Okay, next scripture. Those who are planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. I was talking about palm trees in the desert. What about the trees that are implanted in the house of God? मैं बात कर रहा था उन खजूर के पेड़ों की जो रेगिस्तान में लगाई गई होती हैं, बहुत फूलती फलती हैं. तो उन पेड़ों का क्या होगा जो परमेश्वर के घर में लगाई गई हैं? Like you are the righteous people planted in the house of God. आप वो धर्मी लोग हैं जो परमेश्वर के घर में लगाए गए हैं. Okay, you shall flourish in the courts of our God. वे हमारे परमेश्वर के आंगनों में फूले फलेंगे. So not only we'll flourish in the world, we'll flourish also in the kingdom. So केवल हम दुनिया में ही फूले फलेंगे नहीं, लेकिन परमेश्वर के राज्य में भी हम फूलेंगे और फलेंगे. Amen. Amen. That means you will have double growth, the growth in the world and growth in the kingdom. इसका मतलब दुगनी बढ़ोतरी आपके जीवन में होगी, दुनियावी बढ़ोतरी और राज्य की बढ़ोतरी. Okay, next scripture. They shall still bear fruit in old age. और वे पुराने होने पर भी, वे बूढ़े होने पर भी फलते रहेंगे. Oh hallelujah! They shall be fresh and flourishing. वे
रस भरे और लहलहाते रहेंगे. वाह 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 वाह. दैट मीन्स, इसका मतलब, इफ यू अंडरस्टैंड द राइटियसनेस यू विल बी फ्रेश. इसका मतलब अगर आप केवल धार्मिकता को समझ गए तो आप लहलहाते रहेंगे, रस भरे रहेंगे. नो बैरननेस इन योर लाइफ. कोई बांझपन आपके जीवन में नहीं होगा. आमेन. प्लस इवन दो यू आर ओल्ड, और हालांकि अगर आप बूढ़े भी हो जाएं. ओके, कैन आई से समथिंग? क्या कुछ कह सकता हूं? ओके, इट्स लाइक सम पीपल वुड डोंट फाइंड इट ऑफेंसिव, इट्स इन द बाइबल. कुछ लोग को बुरा लग सकता है, लेकिन ये बाइबल में है. ओके, फॉर एग्जांपल, इफ अ गाय कम्स टू यू, उदाहरण के लिए कोई व्यक्ति आपके पास आता है, एंड ही सेज आई वांट टू मैरी अ वुमन. कोई पुरुष एक स्त्री के पास आके कहते हैं मैं आपसे शादी करना चाहता हूं. ओके, एंड दैट वुमन इज 70 इयर्स ओल्ड एंड दिस इज अ यंग मैन, व्हाट वुड यू से? दैट वुमन इज 70 इयर्स ओल्ड, और वो स्त्री 70 वर्ष की है. व्हाट डू यू से? दिस इज अ यंग गाय हु वांट्स अ, और एक जवान व्यक्ति उनके पास आता है, तो आप क्या कहेंगे? से हैव यू लॉस्ट योर माइंड? बोलेंगे दिमाग खराब हो गया. राइट, this is not a political question, church. ye koi rajnaitik mudda nahi hai kalisiya. Right, but the bible says king abimelech, bible keh rahi hai jo raja abimelech tha, who had at his disposal any beautiful girl that he wanted, jo jab chahta to kisi bhi khoobsurat ladki ko bula sakta tha, and he looked at sarah, usne sarah ko dekha, and he was blown away by her beauty, और वो उसकी उसकी सुंदरता को देखकर हैरान हो गया. At 70 years, जब सारा 70 वर्ष की थी. आप समझ रहे हैं ना मैं क्या कह रहा हूं? Amen. The right in, see, why am I telling you this? मैं आपको ये क्यों बता रहा हूं? It's not about that, you know, we are totally, oh, हम हमेशा यंग लगेंगे, वो तो है ही. What I'm saying is, मैं ये कह रहा हूं, when you walk with the revelation of righteousness, death has no hold over you. जब आप धार्मिकता की मानसिकता में जीते हैं तो मृत्यु का आपके जीवन पर कोई कब्जा नहीं होगा. Aging is actually slow death. और जो बूढ़ा होना है असल में वो एक धीमी मृत्यु है. Imagine, do you know that how many people know about the Ark of the Covenant? कितने लोग उस वाचा की संदूक को जानते हैं? Okay, so when God used to you know shower down you know manna from heaven, jab parmeshwar swarg se manna barsaya karta tha, they used to collect it, eat it, the next day if you used to save it, the manna used to rot next day. To jab wo log manna girta to usko ikattha karte khate, aur agar kuch bach jata to agle din wo sad jata, kharab ho jata. But the manna inside the ark of the covenant did not rot. Lekin wo manna jo vacha ki sanduk ke andar rakha rehta tha, wo nahi sadta tha. Are you getting what I'm saying? Samajh rahe hain? Because Jesus Christ is your righteousness, you have the ability to walk into the most holiest place and have intimacy with the Father. क्योंकि यीशु मसीह आपकी धार्मिकता है, आपके पास उस जगह में जाने की अनुमति है जहाँ पर आप परमेश्वर के अति पवित्र स्थान में जा सकते हैं. Okay, Proverbs chapter 12 verses 28. नीति वचन 12 उसके 28. Proverbs 12:28. I'll just finish in 5 minutes. Proverbs 12:28. In the way of righteousness is life, and in its pathway there is no death. धार्मिकता धर्म नहीं है, वो धार्मिकता के मार्ग में जीवन मिलता है और उसके पथ में मृत्यु का पता ही नहीं. If anybody of you are afraid that you will die before your time, अगर कोई है जिसको एक डर है कि अपने समय से पहले ना मर जाएं, I want to tell you, start meditating on Jesus Christ as your righteousness, because in the path of righteousness there is no death. तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ इस हकीकत पर, इस वास्तविकता पर कि यीशु मसीह आपकी धार्मिकता है, मनन करने लग जाएं, क्योंकि धर्मियों के मार्ग पर जीवन है, मृत्यु है ही नहीं. Amen. And I decree over you and your family that there would be no sudden deaths. In the name of Jesus, I pray that you and your family will live a long and sickness-free life in the name of Jesus. और मैं आपके जीवन पर ये घोषणा करता हूँ कि आप और आपके परिवार में किसी की भी अकस्मात मृत्यु नहीं होगी, अपने समय से पहले कोई भी नहीं जाएगा, लेकिन आप में से हर कोई अपने एक लंबी दीर्घ आयु को पूरा करके जाएगा. Amen. Amen, guys.
In the path of righteousness, there is no death. धर्मी जन के मार्ग पर मृत्यु है ही नहीं. Amen. Not on that. Many times when I travel, कई बार जब मैं I use this scripture. कई बार जब मैं अलग अलग जगह पर जाता हूँ तो मैं इस आयत का इस्तेमाल करता हूँ. I say that because I'm traveling by this road. और मैं कहता हूँ क्योंकि मैं इस सड़क से जा रहा हूँ. Because I am the righteousness of God. क्योंकि मैं परमेश्वर की धार्मिकता हूँ. Jesus is my righteousness. यीशु मेरी धार्मिकता है. In my path there is no death. मेरे रास्ते में मृत्यु है ही नहीं. Amen. And you know what? Abraham. और पता है अब्राहम. You know, Abraham interceded with God. अब्राहम ने परमेश्वर से मध्यस्थी की. For Sodom and Gomorrah. सदोम और गमोरा के लिए. And the place where Abraham was. और जिस जगह पर अब्राहम था. There was no destruction at that place. वहाँ पर कोई विनाश नहीं हुआ. See, what I'm saying is, so many people. मैं ये कह रहा हूँ कि बहुत सारे लोग. Around you will not even know that because of you, God preserved them. आपके इर्द गिर्द बहुत सारे लोगों को यह पता भी नहीं होगा कि आपकी वजह से परमेश्वर ने उनको भी बचा के रखा. I'm telling you the truth. So many flights landed because there was a righteous man in the flight. बहुत सारी फ्लाइट इसलिए लैंड कर पाए क्योंकि धर्मी जन उसमें थे. Amen. Because in the path of the righteous there is no death. क्योंकि धर्मी लोगों के मार्ग में मृत्यु है ही नहीं. Amen. Come on, church, stand up. I'll just declare this scripture over you and we'll close. कलीसिया उठ खड़े हो, मैं इस बात की घोषणा करूंगा आपके जीवन पर और हम समाप्त करेंगे. The Lord is going to satisfy you and your family with a long life. परमेश्वर आपको और आपके परिवार को एक लंबे दीर्घ आयु से आशीषित करेगा. And he will show you his salvation. और अपना उद्धार वो आपको दिखाएगा. And today I want you to focus on this robe of righteousness that you're wearing, this robe that is Jesus himself. और मैं चाहता हूं आज अपनी नजर आप उस यीशु की ओर करें, वो चोगा, वो धार्मिकता का वस्त्र जो आपने धारण किया हुआ, जो आपने पहना है. Jesus Christ is your righteousness. मसीह यीशु आपकी धार्मिकता है. When the enemy condemns you, जब दुश्मन आप पर इल्जाम लगाता है. When he comes and he accuses you, जब वो आप पर आकर आरोप लगाता है. You start to proclaim that Jesus is my righteousness. तो आप ये घोषणा करें कि यीशु मेरी धार्मिकता है. Jesus, the Lord Jesus Christ is my righteousness. यीशु मसीह स्वयं मेरी धार्मिकता है. The Lord Jesus Christ became righteousness for me. यीशु मसीह मेरे लिए मेरी धार्मिकता बन गया. The Lord Jesus Christ became wisdom for me. यीशु मसीह मेरे लिए बुद्धि बन गया. The Lord Jesus Christ became sanctification for me. प्रभु यीशु मसीह मेरे लिए पवित्रता बन गया. What I was never able to do by my own strength, Jesus became that for me. जो मैं कभी भी अपने बलबूते ना कर पाता वो यीशु मेरे लिए बन गया. Come on, church, just lift up your hands. कलीसिया अपने हाथों को उठा ले. Father, your word says that the blessings are on the head of the righteous. प्रभु आपका वचन कहता है कि धर्मी जन के सर पर आशीषें हैं. Father, I declare your blessing over these righteous people, Lord. पिता मैं आपकी आशीषें इन धर्मी लोगों पर घोषित करता हूँ. They are righteous because they trust in you, they believe in you, Jesus. ये इसलिए धर्मी हैं क्योंकि ये आप पर भरोसा करते हैं. And Lord, I pray that they will walk in righteousness, they will walk in blessing. और मैं प्रार्थना करता हूँ कि वो धार्मिकता में जिएं, वो आशीषों में जिएंगे. That Father, no weapon formed against them shall prosper. कि इनके विरोध में बनाया गया कोई भी हथियार सफल नहीं होगा. No sickness that is formed against them will prosper. इनके विरोध में कोई भी बीमारी सफल नहीं हो पाएगी. No accident formed against them will prosper. इनके विरोध में कोई भी दुर्घटना सफल नहीं होगी. No calamity formed against them will prosper. इनके विरोध में कोई भी विपरीत बात सफल नहीं होगी. No wicked plan formed against them and their family will prosper. कोई दुष्ट की योजना इनके जीवन इनके परिवार के विरोध में सफल नहीं होगी. But Father, every tongue that rises to judge them, we condemn that tongue. लेकिन पिता हर एक जुबान जो इन पर दोष लगाने के लिए उठ खड़ी होती है उसका हम तिरस्कार करते हैं. Come on, just for 2 minutes, I want you to focus that you are a righteous person. कलीसिया मैं चाहता हूँ 2 मिनट तक आप इस बात पर अपना ध्यान को लगाएं कि आप धर्मी हैं. Because of Jesus. यीशु के कारण आप धर्मी हैं. Say I am righteous.
कहे मैं धर्मी हूँ. थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु, दैट यू हैव मेड मी राइटियस, ये आपने मुझे धर्मी बना दिया. थैंक यू फादर, धन्यवाद पिता, दैट इवन दो व्हेन आई डोंट फील लाइक इट, कि हालांकि जब मुझे वैसा महसूस ना भी हो, देन आल्सो आई एम योर राइटियसनेस, तब भी मैं इस बात पर ध्यान दूंगा कि मैं आप कि आप मेरे लिए धार्मिकता बन गए. थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु. You are my righteousness. आप ही मेरी धार्मिकता हैं. You are my righteousness. आप ही मेरी धार्मिकता हैं प्रभु. Come on, keep worshiping him. Keep worshiping. आराधना करते रहेंगे. Thank you, Father. धन्यवाद पिता. Daddy, thank you so much, Abba. पिता हम धन्यवाद देते हैं. For giving us this robe of righteousness, Abba. ये धार्मिकता का वस्त्र हमें पहनाने के लिए. Thank you so much, Abba. Now you are our righteousness. पिता आप हमारी धार्मिकता हैं. Thank you so much. And in our path there is life and no death. और हमारे रास्ते पर केवल जीवन है, मृत्यु है ही नहीं. Lord, we speak life over these people because they are your righteousness. पिता हम जीवन की घोषणा करते हैं इन लोगों पर क्योंकि ये आपकी धार्मिकता है. Lord, you have made us your righteousness, Lord. Thank you so much. आपने हमें धर्मी बना दिया प्रभु. Thank you, Lord. Not by our works, because Jesus, you are righteousness. We walk in life and we speak life over everything, Lord. हमारे कामों के भरोसे नहीं, लेकिन प्रभु क्योंकि आप हमारी धार्मिकता बन गए इसलिए हम अपने जीवन के हर एक बात पर जीवन की घोषणा करते हैं. Jesus is your righteousness. कलीसिया जान ले कि यीशु ही आपकी धार्मिकता है. And in the path of righteous there is life. और धर्मी जन के रास्तों पर जीवन है. I speak life, Lord. मैं जीवन की घोषणा करता हूं. Life, Abba. जीवन पिता. Anything, whatever, anything dead in their life, I command it to come back to life in Jesus' name. और जो कोई भली बात इनके जीवनों में मर गई प्रभु मैं उसको वापस जिंदा होने का आदेश देता हूँ. I command life to flow in the name of Jesus. मैं जीवन की घोषणा करता हूँ आपके जीवन में. I speak life in relationships. मैं रिश्तों में जीवनों की घोषणा. I speak life in your jobs, in your businesses. मैं आपकी नौकरी और व्यवसायों में जीवन. And this is a life of God, that God kind of life, the life of abundance may flow and rest in your lives right now. और ये वो परमेश्वर का बहुतायत का जीवन है जो आपके जीवनों में बह उठा है इस समय. Come on church, receive it right now. कलीसिया ग्रहण करें इस समय. Know this, let us dwell in the revelation of righteousness which God has given us. Now Jesus Christ is our righteousness and he has given us life of abundance. ये जान ले कि हम उस धार्मिकता के प्रकाशन उसके ज्ञान में बने रहें और ये जान ले कि यीशु मसीह ने वो धार्मिकता हमें दे दी है और हमारे लिए वो धार्मिकता बन गया है. Come on church, let lift your hands up. कलीसिया अपने हाथों को उठाएं. See yourself sitting on the right hand side of Jesus. और अपने आप को यीशु के दाहिने हाथ बैठा हुआ. You are there because you are righteous. आप इसीलिए वहां हैं क्योंकि आप धर्मी हैं. That's a place where you belong, where you are. ये वो स्थान है जहां आप रखे गए हैं. Thank you so much, Abba. धन्यवाद पिता. Thank you so much. धन्यवाद पिता. We bless your holy name, Abba. हम आपके पवित्र नाम को धन्यवाद देते हैं. We give you glory and we give you honor. आपको महिमा देते हैं प्रभु. Thank you so much. धन्यवाद पिता. May the love of Father, परमेश्वर पिता का प्रेम, the grace of our Lord Jesus Christ, यीशु मसीह का अनुग्रह, and sweet fellowship of Holy Spirit, और पवित्र आत्मा की मीठी संगति, abide with us, हमारे साथ बने forevermore. हमेशा के लिए. थैंक यू सो मच अब्बा. धन्यवाद पिता. इन जीसस नेम, यीशु के नाम में. आमेन. आमेन. थैंक यू चर्च. आमेन. वी विल सी यू नेक्स्ट टाइम. हम आपसे अगले हफ्ते मिलेंगे. वी गॉट अनदर सर्विस इन अबाउट 35 मिनट्स एंड वी हैव टू यू नो डू सम क्लीनिंग एंड सैनिटाइजेशन इन दिस प्लेस. और अभी इसके बाद एक और सभा है और हमें जगह की सफाई करनी. सो And you know the registration for next week is open now. अगले हफ्ते के लिए जो registrations हैं वो खुल चुके हैं. For all three services. तीनों सभाओं के लिए. Like you have to register yourself. आपको अपने आप को register करना है. So you know you can come in 9 a.m. morning service which is just Hindi service. तो or 11 a.m. or 2. और 9 बजे जो हिंदी सभा है उसमें 11 बजे की सभा में या फिर 2 बजे की सभा में अभी registrations खुल गए हैं. So the link is there. You can go to our website. Just click on the link and fill up your details. अगर आप हमारी वेबसाइट पे जाएंगे sonsofglory.org.net और उसपे संडे समन्स में जाएंगे वहां पर लिंक है जहां आप जानकारी ले सकते हैं. So reserve your spot. अपनी जगह को आप. Thank you so much, church. Can you please waken this hall? You can meet outside and we just need to clean this place so that we can ready for next service. आप सबसे निवेदन है कि आप बाहर की ओर प्रस्थान करें हम इस जगह को. Thank you so much, church. We'll see you next time. Thank you, कलीसिया. हम आपसे अगले हफ्ते मिलेंगे.